खांसी के बारे में थोड़ा बताइए। गला में खसखसाहट और सुरसुरी हो गई, मतलब खांसी होता था। अच्छा, मतलब रुकता नहीं था। कितना साल पुराना था वोमिटिंग भी वो? हो जाता था। 2 साल। 2 साल पुराना खांसी? जी। कब होता था खांसी? तो ज़्यादा रात में जब खांसी उठता था तब कितना देर तक खांसी होता था? कंटिन्यू एकदम रहता ही था, रात भर सो नहीं पाते थे। डेली होता था? हाँ, जैसे फैन का हवा लगता ना तो बस सुरसुरी उठ जाती थी। लगभग 2 साल पुराना तो या उससे ज़्यादा? नहीं 2 साल। 2 साल लगभग हाँ, पुराना। 2 साल। तो अभी कैसे है? अभी तो आराम है। खांसी के बारे में बताइए। खांसी तो अभी नहीं एकदम नहीं है तो? नहीं। তো এই যে প্রবলেমটা অনেকগুলো প্রবলেম এই পেশেন্ট নিয়ে এসেছিল। ডিসপেপসিয়া, লাম্বাগো, অ্যাগ্রাভেটস ফাস্ট মুভমেন্ট, বার্নিং সেন্সেশন হেয়ার অ্যান্ড দেয়ার, অ্যাবডোমেন, বার্নিং অ্যাবডোমেন, অ্যাবলিউশন বাই কোল্ড ওয়াটার, এই ধরনের অনেক সমস্যা নিয়ে পেশেন্ট এসেছিল। তার মধ্যে একটা সমস্যা ছিল ক্রনিক কাফ, পুরনো কাশি। এই পুরনো কাশিটা প্রায় 2 বছরের কাশি। পেশেন্ট ওভারঅল ভালো তো আছেই, সবচেয়ে ভালো পেশেন্টের যেটা আছে সেটা হচ্ছে এই কাশিটা একদমই নেই। ট্রিটমেন্ট চলছে প্রায় মে মাস থেকে। এই সমস্ত কমপ্লেন যা যা হয়েছে যেগুলো বললাম, এই সমস্ত কমপ্লেনগুলোর ট্রিটমেন্ট চলছে প্রায় মে মাস থেকে। মে মাসের 17 মে, জুন, জুলাই, আগস্ট, সেপ্টেম্বর, প্রায় 4 মাস ট্রিটমেন্ট চলছে। পেশেন্ট ओवरऑल इम्प्रूव আছে, অনেক ভালো আছে, বাট কাফ বা কাশিটা একদমই কিন্তু নেই। ये जो आपका खांसी कम हुआ, कितना दिन से कम देख रहे? दवाई शुरू किए उसका कितना दिन बाद से काम आपको होना शुरू हुआ? तो थोड़ा बहुत खसखसाहट होता था, क्योंकि अभी तो ठंडी का मौसम आया नहीं है ना। हाँ। तो गर्मी में हल्का फुल्का, पहले तो क्या होता था, गर्मी में डेली अगर रेगुलर नहाते थे तो रात में हो जाता, गर्मी में भी हो जाता था। हाँ, लेकिन इस बार नहीं हुआ। ठीक है, जब से दवा जो दवाई आपको चला, मान के चलिए 4 महीने पहले शुरू हुआ, कितना दिन दवाई खाने के बाद आपको इम्प्रूवमेंट नज़र में आया? लगभग अंदाज से बोलिए थोड़ा। नहीं, अब फिलहाल गर्मी में तो ऐसा हुआ ही नहीं, 1-2 बार हुआ, उसके बाद नहीं हुआ। अच्छा, एकदम नहीं हुआ? नहीं। हम नहीं बोल रहे, हम बोल रहे दवाई लगभग 1 महीना, 2 महीना या 15 दिन, कितना दिन चलने के बाद से आपको खांसी में इम्प्रूवमेंट नजर आया? दवा जब से चल रहा ना तो 1-2 बार थोड़ा उठा था। अच्छा, उसके बाद और नहीं हुआ। नहीं हुआ। ঠিক আছে, তো এই কেসটা খুব ইমপ্রুভ আছে। কেসটাতে আমি মেডোরিনাম দিয়েছিলাম উইথ দ্য সিমটম সিমিলারিটি, এবং সাথে সাথে কখনো কখনো প্লাসিবো সিমটমস অনুযায়ী, কখনো কখনো রাস্টক্সও পড়েছে অ্যাকিউট কিছু প্রবলেমের সময়। আর তার মাঝে আরেকবার লাস্ট আমি দিয়েছিলাম যেটা প্লাসিবো, তার আগের বার দিয়েছিলাম উইন্ড ফ্লাওয়ার 0/2 সিমটমস ছিল কিছু উইন্ড ফ্লাওয়ার। तो पेशेंट किंतु এখন अच्छा आप अभी सब दिख से कैसे है, मतलब चारों तरफ से आपका जो प्रॉब्लम था ओवरऑल ठीक है? तो और क्या क्या प्रॉब्लम था बोलिए तो? वही जो कमर में दर्द, कमर में दर्द, इसका वजह से पेट में बहुत जलन होता था, वो सब भी कम है? हाँ, वो सब कम। ओवरऑल अब ठीक है? हाँ, पहले से कम है। ठीक है, पहले से ठीक है, लेकिन खांसी एकदम 100% नहीं है अभी? तो नहीं है, अब ठंडी का मौसम आएगा तभी समझ में आएगा। ठीक है, मैंने ठंडा में आपको ज़्यादा बढ़ता था। हाँ। लेकिन गर्मी में भी आप बोल रहे हैं कि रेगुलर होता था? हाँ, जैसे अब बरसात में बारिश हो रहा है तो। अच्छा, ये चीज़ क्लियर करिए पहले। आप जो बार बार बोल रहे हैं कि ठंडा में आपको खांसी बढ़ता था, बढ़ता था, लेकिन गर्मी में भी खांसी रहता था, रेगुलर होता था। तो हाँ, जैसे लेकिन नहा कर आए ना, हाँ, फैन के आगे अगर लेट गए हाँ, तो उठ जाता था। तो इस बार अभी फिलहाल 3-4 माह से दवाई जो चल रहा है, आपका खांसी नहीं उठा, रेगुलर जो होता था नहीं हुआ, नहीं हो रहा, या फिर आपका नहाने के बाद जो खांसी होता था वो नहीं हो रहा है, यही तो? ठीक है, तो পেশেন্ট হ্যাজ ওভারঅল ইমপ্রুভড। পেশেন্টের সব দিক দিয়ে সব লক্ষণগুলো বা সিমটমসগুলো বা রোগগুলো ভালো আছে। তো এটাই একটা ফলো আপ কেস। এখন ট্রিটমেন্ট কন্টিনিউ হবে, যেহেতু পেশেন্টের এই সমস্ত কমপ্লেনগুলো অনেক পুরনো, কাশিটাও অনেক পুরনো, বা কোমরে ব্যথা, পেটে জ্বালা, এগুলো সবই পুরনো। তো ট্রিটমেন্ট এখন কন্টিনিউ হবে। থ্যাংক ইউ।